बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हफ्ता 15 फरवरी के रोज़ मुल्क भर में मौसम की क्या सूरताल रहेगा। ताकतवर बारिशों के नए सिलसिले की आमद, मज़ीद बारिशें, गरज चमक, तेज़ सर्द हवाएं, बर्फबारी का इम्कान कौन कौन से इलाकों में, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शेयरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरताल पर एक नज़र डालते हैं तो आज मुल्क के महदूद बालाई इलाकों में मौसम अबर आलूद रहने के साथ हल्की बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी की पेशन गोई। तमाम वस्ती जनूबी मगरबी हिस्सों में खुश्क बादल गुजरने और सुस्त रफ्तार से सर्द हवाएं चलने का इम्कान। मगरबी हवाओं का एक और नया सिलसिला आज देर रात से मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल होगा, जिसके बाद 16 फरवरी के दौरान दीर, चित्राल, काला, मंदियान, बाबू सरटाब, दुरूश, एबटाबाद, स्वाबी, मर्दान, बीशाम, बालाकोट, मालाकंड, जबकि मुजफ्फराबाद, कोटली, मीरपुर, गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास में तेज़ ठंडी हवाओं और गरज चमक के साथ हल्की सी दरमियानी बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। बाकी कराची समेत सिंध भर, इस्लामाबाद, मारी, रावलपिंडी समेत बालई, जनूबी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में मौसम अबर आलूद रहेगा, बारिश का इम्कान नहीं। नोट फरमा ले, 20 फरवरी तक फ़िलहाल कमज़ोर सिलसिले मुल्क को मुतासर करते रहेंगे। महदूद इलाकों में बारिशों के इम्कानात हैं। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं, बहुत शुक्रिया।